وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزال. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. بسم الله الرحمن الرحيم. آج بتاريخ 16 فروری 2019 کو عربی ادب کی کتاب یعنی دوسر لغا وہ اس گھنٹی میں پڑھیں گے انشاءاللہ. پچھلے ہفتے میں بات کہاں تک آئی تھی؟ پچھلے ہفتے میں نے شاید کچھ لکھنے کے لیے دیا تھا, اس کو لکھ کر کے لائے ہیں. جی بتائیں, پڑھ کے بتائیں اسے. ہاں جی جی, فیل فائل کی بحث چلی تھی تو فیل فائل کی بحث میں میں نے بتایا تھا کہ فیل کیسا ہوگا ہمارا, فائل ایسا ہے تو فیل کیسا, یہ بتایا تھا. اگر ہمارا فائل یعنی سبجیکٹ واحد تو فعل واحد کب ہوگا, ہے نا, بتا تھا کہ فعل کا فاعل اگر موجود ہو ظاہراً دکھ رہا ہو تو اس صورت میں ہمارا فعل واحد آئے گا, مذکر اور مؤنث کا اعتبار ہوگا لیکن فعل واحد آئے گا. یعنی اگر فاعل مؤنث تو فعل مؤنث, لیکن اگر ہمارا فاعل اس میں ظاہر کے بجائے اس میں ضمیر ہو تو اس صورت میں فعل ضمیر کے مطابق آئے گا. جی تو اس کے لیے میں نے کچھ ایکسرسائز بھی دیا تھا, تو اس کو پڑھ کے بتائیں. اس کا پہلا تھا خرجت تلمیذ, خرجت تلمیذ, جی خرجت تلمیذانی, ہاں خرجت تلامیذ, جی اور پھر دوسرا آپ نے دیا تھا التلمیذ خرج, التلمیذ خرج ہو جائے گا التلمیذ خرج, التلمیذانی خرج الف کے ساتھ, التلمیذانی خرج, جی التلامیذ خرج, جی التلامیذ خرج, جی پھر تیسرا آپ نے دیا تھا کتب الطالب, جی کتب الطالب, کتب الطالب کتب الطالبانی, جی کتب الطلاب, جی صحیح ہے. چوتھا جاتا شیخ کتب الطالبۃ, جی کتب الطالب, اور لوگ بھی اپنا ذرا کاپی نکال کے دیکھتے رہیں تاکہ جب یہ بتایا جائے کہ ان کا صحیح ہے تو میچ کر لیں. کتب الطالبۃ, کتب الطالبۃ, تیسرا کتب الطالبۃ, جی صحیح ہے. پانچواں آپ نے دیا جیسے الطالبۃ کتبت, جی الطالبۃ کتبت, الطالبۃ کتبت, الطالبتانی کتبتا, جی الطالبتانی کتبتا, الطالبات کتبنا, جی صحیح ہے. تو اور لوگوں نے بھی ایسے سیم لکھا ہے یا کچھ غلط لکھا ہے؟ کیا لکھا آپ نے؟ لکھا ہی نہیں. اچھا کس نے لکھا؟ اچھا یعنی اکیلے آپ ہی نے لکھا, آپ لکھے فیضان بھائی نہیں لکھے؟ اچھا تو پچھلے ہفتے میں جو باتیں ہوئی تھیں ان باتوں کے تعلق سے کچھ پوچھنا ہے تو پہلے پوچھ لیں, اس کے بعد پھر آگے بڑھتے ہیں. ہاں فیل سے شروع ہو گیا جملہ, سینٹینس اگر فیل سے شروع ہو رہا ہے تو وہ جملہ فعلی ہے. کس میں؟ جملہ فعلیہ میں. جملہ فعلیہ میں اسم ظاہر ہے؟ نہیں, ایسا ضرور ہے. فائل ظاہر ہے؟ فائل, ہاں جی فائل ظاہر ہے. اور جملہ اسمیہ میں فائل؟ جملہ اسمیہ ہے, وہاں پر اگر فعل آتا ہے نا تو فعل وہاں ضمیر ہوگا. فعل کے بعد اگر فائل موجود نہیں ہے تو وہاں پر اس ضمیر کو ہم فائل بنا لیں گے. ضمیر کو فائل, جی جیسے ہے التلمیذ اس کے بعد آیا ہے کتبہ,
التلمیزو کتبہ. اب کتبہ فعل ہے, اس فعل کے بعد فاعل موجود نہیں ہے, تو ہم کہیں گے کہ بغیر فاعل کے فعل تو ہوگا نہیں, تو اب اسی فعل کے اندر جو ضمیر ہے, ضمیر ہوا, اسی ضمیر کو ہم فاعل بنا لیتے ہیں, تو ہوا ضمیر فاعل. التلمیزو کتبہ, کتبہ فعل, ہوا فاعل. اور کتبہ التلمیزو, یہاں پر کتبہ فعل, التلمیزو فاعل. سمجھ میں آ رہا ہے صاحب؟ ہاں سمجھ میں آ رہا ہے؟ آئے گا نہیں بتائیے, کیا سمجھ میں نہیں آ رہا ہے؟ آپ کے چہرے سے مجھے لگا کہ آپ سمجھ نہیں پا رہے ہیں. نہیں میرا تو جو سمجھ میں نہ آیا ہو وہ پوچھ لیں, بتا دیں. ابھی پچھلے ہی ہفتہ فعل فاعل کی بحث شروع ہوئی ہے, اس کے پہلے جتنی باتیں ہوئی تھیں ساری باتیں جملہ اسمیہ کے بارے میں تھیں. پچھلے ہفتے باتیں شروع ہوئی ہیں جملہ فعلیہ کی, کہ اگر ہمارا فعل جملہ فعلیہ ہو تو وہاں پر فعل ہوگا اور فاعل ہوگا, تو فعل کیسا ہوگا فاعل کیسا ہوگا اسی کی بحث تھوڑی سی شروع ہوئی ہے. تو اب اگر کچھ سمجھ میں نہ آیا ہو تو سمجھ لیں گے تو اچھا رہے گا, تاکہ آگے جو بھی باتیں سمجھیں گے تو مضبوطی کے ساتھ سمجھیں گے. ہاں جی جی, ایسا مطلب رول ہی ہے کیا؟ یہ تو آپ کو بتایا گیا ہے, دو زبر دو زیر دو پیش, ہے نا, ایک زبر ایک زیر ایک پیش, اس کو بولتے ہیں اعراب بالحرکت. اور ہاں جی نہیں وہ دیکھیے اس میں بتایا تھا, اور اس وقت میں نے لکھ کر کے بورڈ پہ بتایا تھا کہ یہ حالت رفع میں ہے, یہ حالت نصب میں ہے, یہ حالت جر میں ہے, ایسا میں نے بتایا تھا. کاپی میں اگر آپ دیکھیں گے پیچھے تو وہاں پر اتنی لکھی ہوئی ہے کہ اعراب کی دو قسمیں ہیں, اعراب بالحرکت اور اعراب بالحرف. اعراب بالحرکت دو زبر دو زیر دو پیش, یا ایک زبر ایک زیر ایک پیش, یہ اعراب بالحرکت ہے. تو یہ تو ایک دم سے نا اپنی علامت لی ہوئی ہے, یا یہ کہہ دیں کہ جس کو ہم اچھے سے سمجھتے ہیں, پیش ہے تو ہم نے سمجھ لیا کہ یہ حالت رفع میں ہے, اور اگر زبر ہے تو ہم نے سمجھ لیا کہ حالت نصب میں ہے, زیر ہے تو حالت جر میں ہے, چونکہ اس کا استعمال زیادہ ہے اس کے بنسبت, اعراب بالحرف کے بنسبت اعراب بالحرکت کا استعمال زیادہ ہے, اسی لیے اس کو ہم اچھے سے سمجھتے ہیں. تو کہتے ہیں کہ یہ اعراب بالحرکت ہو گئے, اعراب بالحرف آنے حالت رفع کے لیے, عینے حالت نصب کے لیے, اور عینے حالت جر کے لیے. ایسے ہی جمع میں اونا حالت رفع کے لیے, اینا اور اینا یہ حالت نصب حالت جر کے لیے, آتن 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 حالت رفع کے لیے, آتن حالت نصب کے لیے, اور پھر آتن حالت جر کے لیے. وہ میں نے اوپر اعراب لکھ کر کے کہ یہ رفع کے لیے نصب کے لیے جر کے لیے ہے وہ لکھوایا تھا, اگر ویسی کاپی میں لکھے ہوں گے تو شاید ملے. اب کوئی پوچھے کہ تلمیزانی کس حالت میں ہے, تو ہم کہیں گے یہ حالت رفع میں ہے. تلمیزینے یہ کس حالت میں ہے؟ تلمیزینے جی نصب میں بھی ہے اور جر میں بھی ہے نا, تلمیزینے یہ حالت نصب میں بھی ہے حالت جر میں بھی ہے. جب تک یہ جملے میں استعمال نہیں ہوتا ہے تب تک ہم کہیں گے دونوں ہیں, دونوں کے لیے ہے. اب جب جملے میں استعمال ہو گیا ہے تو وہاں پر کوئی ایک ہوگا, یا تو حالت نصب میں یا تو حالت جر میں. سب سے آسان جو ہے وہ جر کی پہچان ہے, مجرور کی پہچان سب سے آسان ہے نا, بواسطہ حرف جر یا مضاف الیہ. اس وہ حرف جر کے واسطے سے آئے یا مضاف الیہ بنے تو سمجھ جاؤ کہ وہ حالت جر میں ہے. اگر ان دونوں میں سے کوئی ایک بھی نہیں ہے تو گویا کہ وہ حالت نصب میں ہے. جہاں کہیں بھی کمپیئر کرنا ہوتا ہے, تقابل ہوتا ہے, تو ایک چیز سے دوسری چیز سمجھی جاتی ہے نا. ہم نے دن کو سمجھا رات سے, رات کو سمجھا دن سے. جیسے معرفہ نقرہ کی جو بحث آئی تھی وہاں پر بھی میں نے بتایا تھا
कि हम ये समझ लेते हैं कि सारे के सारे नाउन, सारे के सारे अस्मा वो नकरा हैं, ऐसा मान लेते हैं सारे के सारे नाउन अस्मा वो नकरा हैं सिवाय इनके। अब किन के? जो अलम हो, मौरबिल्लाम हो, जो बातें बताई गई हैं, है ना। ऐसा अगर है तो मारफा, ऐसा नहीं है तो नकरा। गोया कि नकरा की हद ज़्यादा है ना, और मारफा मुकय्यद मुख्तसर है। ऐसा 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 है तो ये मारफा, ऐसा नहीं है तो नकरा। तो नकरा है कि मारफा, उसको समझने के लिए नकरा हमें देखना है। नकरा के लिए कोई अलामत नहीं, मारफा के लिए अलामत है। हम ये चेक कर लेंगे कि मारफा तो नहीं है, अगर मारफा नहीं है तो वह नकरा ही है। ऐसे ये भी है, कोई भी तस्निया का सेगा हालत नस्ब में हालत जर में एक जैसा आता है, जैसे भी आपने कहा तिलमी जैनी हालत रफ में, तिलमी जैनी हालत नस्ब में, तिलमी जैनी हालत जर में। अब कहते हैं जब तिलमी जैनी हालत नस्ब में भी है हालत जर में भी है, तो हम दोनों में फ़र्क कैसे करेंगे कि यह हालत नस्ब के लिए है कि हालत जर के लिए है? तो कहते हैं जो सबसे चेक करने के लिए जो सबसे मुख्तसर वाला है उसको हम चेक कर लेते हैं, अगर वैसा है तो तय हो गया, वैसा नहीं है तो ये तय हो गया। तिलमी जैने ये हालत नस्ब के लिए भी है, जर के लिए। सबसे आसान चेक करना है जर को, मजरूर की पहचान सबसे आसान बवासते हरफ जर या मुजाफिले, हरफ जर के वास्ते से आया हो या मुजाफिले बन रहा हो तो वो मजरूर है। अगर हरफ जर के वास्ते से ना आया हो, मुजाफिले ना बन रहा हो, तो समझ जाए कि वो मजरूर नहीं है। तो जब मजरूर नहीं है तो मंसूब होगा, जब दो ही है या तो हालत जर में या तो हालत नस्ब में। जर वाला क्लियर हो गया कि ऐसा नहीं है तो गोया कि हालत नस्ब में। और कुछ क्या है ये जो तुल्लाब है ये जमा है जी, तो ये भी जमा है, वो भी जमा है। एक जमा मुकस्सर है, एक जमा सालिम है। तो ये जो तुल्लाब है ये क्या है? तुल्लाब जमा मुकस्सर है, जमा मुकस्सर जी, और तालिबुन जमा सालिम जी। कतबतुल्लाब सही है जी, और तलबा वो भी जमा है, वो भी जी, वो भी उसमें से है मुकस्सर में से। तालिबून सालिम जमा सालिम बनाने का तरीका बताया गया है, जमा सालिम बनाने का तरीका बताया गया है। ऐसा ऐसा करके हम जमा बनाएंगे। वाहिद इस्म के आखिर में ऊना बढ़ा दीजिए तो वो जमा सालिम बन गया, जमा मुज़क्कर सालिम। अब जमा मुज़क्कर सालिम बन गया, कहते हैं जमा मुज़क्कर सालिम बनाने के लिए हमारे पास कायदा मौजूद है, जमा मुकस्सर बनाने के लिए कायदा मौजूद नहीं है। जैसे इंग्लिश में भी है, जमा बनाने का तरीका बताया गया है ना, ऐसा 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 है, एस बढ़ाना है आखिर में, है ना, आखिर में वाई हो तो ये करना है, एफ ई हो या एफ ई हो तो ये करना है, सब कायदे बताए गए हैं। लेकिन लास्ट में कह दिया गया कुछ जमा ऐसे हैं जो इन कायदे से हट करके हैं, तो वो कैसे मालूम हुआ? वो कायदे से हट करके है, वो सिर्फ अहले ज़ुबान से सुनते हुए मालूम हुआ। इंग्लिश जिनकी ज़ुबान है उनके थ्रू हमको मालूम हुआ कि भाई ये है ना कायदे से हट करके बनते हैं। तो ऐसे ही है, जमा की दो किस्में वहाँ पर भी हैं, जमा की दो किस्में यहाँ पर भी हैं, एक जमा मुकस्सर है, एक जमा सालिम है। सालिम समझ जाए कि वो जमा जैसे हम लोग बनाते हैं इंग्लिश में, एस लगा दिया है ना, एफ है तो वी ई एस कर दिया, वाई है तो हटा के आई एस कर दिया वगैरह, जैसे भी है ना। तो ये वो तरीका समझो कि हमारे इख्तियार में है, उसको हम बनाते हैं। लेकिन वो जमा जो हम नहीं बनाते हैं, सिर्फ डिक्शनरी में जमा मिले, वो कहेंगे जमा मुकस्सर है। वह जमा जिसमें वाहिद की सूरत बरकरार ना रहे, कहेंगे जमा मुकस्सर है। और वह जमा जिसमें वाहिद की सूरत सही सालिम रहे, उसको हम बोलेंगे जमा सालिम। जैसे
कातिबुन है, कातिबुन है ना, कातिबुन के माने लिखने वाला। जमा बनाने का तरीका बताया गया है कि वाहिद के आखिर में ऊना बढ़ा दीजिए तो जमा मुज़क्का सालिम बन गया। हमने कातिबुन से कातिबूना कह दिया, एक ही हो गया कातिबुन। वाहिद की सूरत बाकी है, वाहिद की सूरत बाकी रखते हुए आखिर में हमने ऊना बढ़ा दिया, बात समझ रहे ना। कातिबुन तरतीब बाकी है, काफ है, अलिफ है, ता है, बा है, उसके आखिर में हमने ऊना बढ़ा दिया। कातिबूना, खालिदूना, जालिसूना, सब हो गया। हाँ, अब जो भी है, एक ये जमा है, एक जमा है रजुलुन के माने आदमी, जमा रिजालुन, रजुलुन के माने आदमी, जमा रिजालुन। कलमुन के माने कलम, जमा अकलामुन। रिजालुन रा जीम लाम, ये तरतीब से है। अगर यहाँ पर भी हम बढ़ा लेते ऊना तो हम कहते ये भी जमा सालिम है, लेकिन क्या है उसकी जमा नहीं आती, उसकी जमा है रिजालुन, यानी रा जीम के बाद एक हर्फ का इजाफा कर दिया गया। कलमुन है, इसकी जमा आती है अकलामुन, शुरू में भी इजाफा है, बीच में भी इजाफा है, गोया कि वाहिद की सूरत अब बरकरार नहीं है। तो सालिम कहते हैं वो जमा जिसमें वाहिद की सूरत सही सालिम रहे, सही सालिम, वाहिद की सूरत को सही सालिम रखते हुए इजाफा किया गया। और जमा मुकसर जिसमें वाहिद की सूरत टूट जाए, मुकसर कहते हैं टूटा हुआ, जिसमें वाहिद की सूरत टूट जाए, बिखर जाए। अब मैंने कहा कलमुन, हमने कहा जमा अकलामुन। काफ लाम एक साथ में है, मीम के बीच से पहले पहले एक अलिफ लेकर क्या है, काफ से पहले भी अलिफ लेकर क्या है, अकलाम हो गया। हमने कहा राजुलुन राजीम लाम, जीम और लाम के बीच में एक अलिफ को बढ़ा दिया गया, एक अलिफ का इजाफा कर दिया गया, ये हो गया रिजालुन। तो अब पता चला कि जब वाहिद की सूरत सही सालिम बाकी ना बचे तो वो जमा मुकसर है, और जब वाहिद की सूरत सही सालिम बची रहे उसमें कुछ इजाफा किया गया हो तो जमा सालिम है। जी पिछले पीछे सब पढ़ाया गया है, यादा करेंगे अगर तो सारी बातें मिलेंगी। और क्या है पूछने के लिए? कौन से जी? असल है हालत रफ, असल है इस अस्मा की पैदाइश हालत रफ में है, यानी असलन वो है हालत रफ में। हालत नस्ब में करना है अगर ज़रूरत है तो हालत नस्ब में होंगे, हालत जर में करना है ज़रूरत है तो हो जाएंगे, लेकिन असलन उनके असल क्या है हालत रफ, वो असलन रहते हैं हालत रफ में, ज़रूरत के मुताबिक बकिया दोनों हालतों में हो जाते हैं। और भी कारी साहब आपको भी कुछ है? हालत नसब की भी कुछ अलामत है। वही तो अलामत है, दो जबर एक जबर इराबिल हरकत में। नहीं नहीं वो अलामत है, ये जैसे हालत जर के लिए मुजाफ ले और फिर हुर्फ जर का आना है तो ऐसी नहीं, वो कुछ नहीं है। देखिए एक तो हो गया हालत रफ, अब उसके बाद जो बाकी बचा वो हालत नस्ब या हालत जर। और आपने जो पूछा अलामत दोनों में फ़र्क करने के लिए, तो हालत रफ वाला तो अपनी जगह पर मुसल्लम है, शिरकत कहाँ पर है हालत नस्ब और जर में। आपने कहा तिलमीज़ुन से आपने कहा तिलमीज़ाने, तिलमीज़ाने ये एक हो गया। अब उसके बाद आपने कहा तिलमीज़ैने हालत नस्ब में, तिलमीज़ैने हालत जर में, तो शिरकत कहाँ पर हुई, हालत नस्ब में हालत जर में, बात समझ रहे नहीं। शिरकत जहाँ पर हुई वहाँ पर किसी एक अलामत को बता दिया जाए तब दूसरा वाज़े हो जाता है। हालत रफ क्या हो तो अपना अलग थलग है, नहीं समझे।
جسے آپ نے پوچھا علامت نا, تو علامت کی ضرورت ہی نہیں ہے ہمیں حال طرف کے لیے. کیوں نہیں ضرورت ہے؟ حال طرف والا الگ تھلگ ہے, کتابان حال طرف میں, کتابین حالت نصب میں, کتابین حالت جر میں, وہی کتابین حالت نصب میں ہے اور حالت جر میں ہے. اب یہاں پر فرق کرنا ہے کہ دونوں میں سے کون سا ہے. کتابانے وہ تو الگ تھلگ ہے, ان سے ہٹ کے ہے. شرکت اگر ہو رہی ہے دونوں کی تو کہاں پر؟ کتابینے میں. تو جب کتابینے میں شرکت ہو رہی ہے, کتابینے دو اعراب لے کر کے آیا ہوا ہے, حالت نصب اور حالت جر, تو اسی کو ہمیں سمجھنا ہے. کتابانے تو اپنا اعراب لیے ہوئے ہیں. بات واضح ہوئی کہ نہیں؟ اور کچھ تاریخ بھائی تو بہت دنوں کے بعد آئے ہیں. جی مود بھائی, جیسے ابھی گرامر سے بیچ بیچ میں الحمد للہ پڑھ رہے ہیں ہم لوگ, جی تو ایک کتاب ہی سے داخل کر لیں. کتاب داخل کر دیں گرامر کی, مطلب رہے گا لوگوں کے پاس. وہ بھی صحیح ہے, وہ اگر رہتا تو ہمارے لیے بھی اچھا رہتا. ابھی ہم کو بھی دیکھنا پڑتا ہے کہ کون کون سی باتیں اس میں بتائیں ہم, اور وہ کتاب پڑھاتے چلے جا رہے ہیں ہم. اب یہ اگر کہیں پر کوئی ایک حرف ایک لفظ آ گیا نا, تو کبھی سوچتا ہوں کہ اس کو بتایا جائے کہ نہ بتایا جائے, ہاں یہ تھوڑا ٹف نہ ہو جائے. تو اب ظاہر ہے پورا چیپٹر ایسے بہت ساری باتیں سمجھانے کے لیے ہیں, تو اس میں سے چن چن کر کے اس لیے میں اب لکھنے لگا ہوں کہ کیا کیا میں بتا چکا ہوں. بہت دنوں کے بعد شروع کیا ہوں لکھنا کہ یہ بتا چکا ہوں, تاکہ وہ دیکھوں کہ ہے کہ نہیں, کہ بتایا کہ نہیں بتایا ہوں. اور بعد اب تک کتاب اگر رہے تو ٹینشن ہی نہیں, اس کتاب میں سب لکھا ہوا ہم پڑھاتے چلے گئے. چلے غور کرتے ہیں, صحیح کوئی بات کرتے ہیں. تو اور کچھ نہ ہو تو پھر آگے چلیں پوچھنے کے لیے. امر آپ بتائیں گے, ہاں فعل ماضی اور فعل مضارع دو بتایا تھا. اس کے بعد پھر فعل اور فاعل کی بحث شروع ہوئی ہے, بتاؤں گا اس کو بھی. تو کتاب داخل کریں گے نا تو پھر دو کتاب داخل کرنی ہوگی, نو کی بھی اور سرف کی بھی. چلیے اور کچھ ادھر سے بھی ہے پوچھنے کے لیے, کوئی بات سمجھ میں نہ آئی ہو, یا پچھلا جو چیپٹر ہے پیچھے جو پڑھایا گیا تھا اس میں سے کوئی بات ہو, جو لوگ پچھلے ہفتے میں تھے وہ ذرا بتائیں. جی نہیں لیسن تو پڑھائیں گے, مطلب کوئی بات اگر نہ ہو تو پوچھنے کے لیے. ساتواں کمپلیٹ ہوا ہے, پچھلی بار ساتواں ہو گیا, ساتواں نہیں ہوا تھا. کیوں کیسے؟ اچھا فعل اور فاعل کے بارے میں کچھ اشکال ہو تو. پچھلے ہفتے لکھوایا گیا تھا, میں نے بتایا تھا کہ اگر ہمارا فعل ایسا ہے کہ اس کا فاعل ظاہراً موجود ہے تو فعل واحد آئے گا. کچھ نئے بھی لوگ ہیں اس لیے ریپیٹ کیا. فعل کے بعد فاعل اگر موجود ہے لفظاً تو فعل واحد آئے گا, چاہے فاعل ہمارا واحد ہو تثنیہ ہو چاہے جمع ہو, البتہ تذکیر و تانیث کا لحاظ کیا جائے گا. اگر فاعل مذکر تو فعل مذکر, فاعل مؤنث تو فعل مؤنث. لیکن اگر فعل کا فاعل ظاہراً موجود نہیں ہے, اس کے اندر جو پروناؤن ہے اس کو بنانا پڑ رہا ہے, تو اس صورت میں مطابقت ہوگی.
है ना, ये बताया था मैंने। इसके अलावा मैंने बताया था कि अगर फेल का फाइल जमा मुकसर हो या गैर आकिल की जमा हो तो उस सूरत में फेल को वाहिद लाते हैं या चाहें तो मुताबिक भी लेकर के आएँ। जैसे अकलामुन ये जमा है किसकी, कलम की। कलम ये गैर आकिल है जिसके पास अकल नहीं है, तो जब कोई जमा किसी गैर आकिल की जमा हो तो फिर वो वाहिद मोनस के हुक्म में हो जाता है, वाहिद मोनस के हुक्म में हो जाता है। अब जब वो वाहिद मोनस के हुक्म में हो गया तो वो उसके लिए फेल, उसके लिए इसमें इशारा या उसके लिए सिफत, उसके लिए खबर, ये सारी चीज़ें हम वाहिद मोनस का एतबार करते हुए लेकर के आएंगे। जैसे हम कहें अल अकलामु जमा है, हमने कहा समीनतुन, समीनतुन के माने कीमती, अल अकलामु समीनतुन, या चाहे तो हम कह दें अल अकलामु समीनातुन। यहाँ पर इसमें इशारा कर लेकर के आना है तो हम कहेंगे हाज़िहिल अकलामु, अल अकलाम गैर अकल की जमा है, इसमें इशारा हम क्या लेकर के आए, वाहिद मुन्नस। और क्या था, और क्या लिखवाया था, फेल और फाइल में, हाँ फेल और फाइल में अगर दूरी हो जाए तो फिर वहाँ इख्तियारी होता है। फेल है उसके बाद कुछ और आ गया है फिर फाइल आ रहा है, वर्ब और सब्जेक्ट में तरतीब अगर ना हो, तरतीब क्या है, फेल उसके बाद फाइल, अगर हमारे जुमले में फेल के बाद फाइल नहीं आ रहा है, कुछ और आ रहा है उसके बाद फिर कहीं फाइल आ रहा है, तो कहते हैं उस सूरत में फिर इख्तियारी होता है, चाहे तो मुताबिकत को बाकी रखें और चाहे तो ना रखें, यानी मुज़क्कर मोनस होने में उल्टा भी आप कर सकते हैं, इसको वैसा उसको वैसा भी कर सकते हैं, मुज़क्कर मोनस, मोनस को मुज़क्कर, जब फसल हो गया। जैसे ज़राबा, ज़राबा हमने फेल कहा, उसके बाद हमने कहा ज़ैदुन, है ना, ज़राबा फेल है, तरतीब है उसके बाद इसकी फ़ाइल की, फेल और फ़ाइल उसके बाद आना चाहिए मफ़ूल भी, मफ़ूल भी आयत है निस्वतुन, कैसे है हाफिज़ जी, हाँ कैसे, وقال نسوة وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتح بہرحال جس سے ترتیب ہے کسی کو بھی آپ مان سکتے ہیں، فعل ہے، فاعل ہے، مفعول بھی ہے، یہ تین ہے ترتیب اس کی، یہی فعل فاعل مفعول بھی، اگر مفعول بھی کو ہم نے اٹھا کر کے دونوں بیچ میں کر دیا تو اختیاری ہو گیا۔ آپ کسی بھی جملے کو لے کر کے آپ اسے مان سکتے ہیں کہ فعل فاعل مفعول کی ترتیب ہے، اگر مفعول کو اٹھا کر کے ہم نے فاعل اور فعل کے بیچ میں کر لیا تو پھر وہ اختیاری ہو گیا، چاہے تو مذکر لائیں چاہے تو مونس لے کر کے۔ اور کیا بتاتے اس کے علاوہ، بس اتنے، حرف استفہام بھی نوٹ کر لیں، حرف استفہام جو سوال کرنے کے لیے جو استعمال ہوتے ہیں، جی है पेन, अच्छा
कहाँ पे ये अयो अयो देखिए मैं लिख दिया है आ और हल, ये हरफ इस्तिफाम है, हरफ इस्तिफाम मन से लेकर के अयो तक ये इसमें इस्तिफाम है। कैफा ये हरफ इस्तिफाम भी है, इसमें इस्तिफाम भी है, सबको अलग करके लिख दिया है। हो गया, चलिए तर्जमा। ये क्या के माने में, क्या ये दोनों आ और हल, ये दोनों क्या के माने में आते हैं? वाट के माने में, बल्कि वाट के माने में तो आता है, लेकिन जैसे उसका इस्तेमाल है कि सवाल बनाने के लिए कभी वाट या अलग से अंग्रेजी के अल्फाज लाते हैं, कभी नहीं लाते हैं, ऐसा है ना। एक जल्दी वर्क उठा करके, हाँ एक जल्दी वर्क उठा कर शुरू में कर देते हैं ना,
और कभी बैठ जाए तारी भाई, तो एग्जल्डी वर्ब को उठा करके कभी शुरू कर देते हैं तो भी सवालिया बन गया, और कभी अलग से अंग्रेजी के अल्फाज लेकर के आते हैं। तो कहते हैं कि माँ किसी चीज़ की हकीकत दरियाफ्त करने के लिए आता है, माँ किसी चीज़ की हकीकत दरियाफ्त करने के लिए माँ को इस्तेमाल करते हैं, और आ इस्तेमाल होता है किसी चीज़ के अंदर किसी बात को पूछने के लिए, किसी चीज़ के अंदर की कोई बात, और माँ इस्तेमाल होता है किसी चीज़ की हकीकत जानने के लिए। इसी को मैंने एक बार समझाया था कि अगर सवाल दो तरह से होता है, एक जुज़े जुमला के ताल्लुक से, जुज़े जुमला, और एक मज़मूने जुमला, है ना, एक जुज़े जुमला और एक मज़मूने जुमला। और उसी मौके पर ये बताया था कि कहाँ पर हम इंग्लिश में सवाल करने के लिए अलग से अंग्रेज़ी के अल्फाज लाते हैं। एक है सवाल मज़मून जुमला से मुतालिक, क्या आपने खाना खाया, क्या आपने खाना खाया, मज़मून जुमला, मीम ज़ाद मीम वाउनून, मज़मून जुमला, यानी सवाल अगर हमारा पूरे जुमले को घेरे हुए है, एक सवाल ये हो गया, एक सवाल हो गया कि जो हमारा सवाल पूरे जुमले पर मुहित नहीं है, उस जुमले के किसी पार्ट के बारे में सवाल हो रहा है। देखिए, जैसे हमने कहा क्या आपने खाना खाया, ये सवाल यहाँ पर लफ्ज़ क्या ये सवाल कर रहा है, इस नोमिस के जवाब आएगा, इसका सवाल पूरे जुमले को घेरे हुए है। अभी दूसरा सवाल करूँगा तो ये और क्लियर होगा, क्या आपने खाया, इस क्या को उठा के बीच में कर दें, आपने क्या खाया, आपने क्या खाया, दोनों फ़र्क हुआ ना, क्या आपने खाया, आपने क्या खाया, क्या आपने खाया, इस जुमले में खाने पीने की बात आती है तो तारिक भाई सोचते हैं दूसरी की बात ना है क्या आपने खाया, यहाँ पर आपके खाने का जो अमल है उसके बारे में सवाल है, खाया कि नहीं खाया, खाया कि नहीं खाया। एक सवाल है आपने क्या खाया, इसमें इतनी बात तो तय है, हमें भी पता है कि आप खाने से फारिग हो चुके, इतना तय है। यहाँ पर जुज़े जुमला से मुतालिक सवाल है, जुमले के किसी पार्ट के बारे में सवाल है। ये जुमला यहाँ पर ये जो क्या लफ्ज़ है इससे पूरे जुमले के बारे में सवाल नहीं है, क्या आपने खाया यहाँ पर सवाल पूरे जुमले को घेरे हुए है, आपने क्या खाया यहाँ पर सवाल किसी जुज़ के बारे में है। यानी यहाँ पर इतनी बात तो तय है, हमने देखा है आप खाते हुए, इतना नहीं मालूम है कि क्या खाया। बात कुछ क्लियर हुई कि नहीं समझे, एक में सवाल पूरे जुमले को है और एक में सवाल जुमले के किसी हिस्से को है। तो कहते हैं कि जब हमारा सवाल पूरे जुमले को रहेगा है ना, तो वहाँ पर हम अलग से अंग्रेज़ी के अल्फाज नहीं लाते, सिर्फ एग्जल्डी वर्ब को उठा करके शुरू में कर देते हैं। और अगर हमारा सवाल पूरे जुमले को घेरे हुए ना हो, जुमले के किसी पार्ट के बारे में सवाल हो, उस सूरत में हम अपने जुमले को सवालिया बनाने के बाद भी माने के अतबार से जो मुनासिब रहे वैसा हम सवालिया लफ्ज़ लेकर के आते हैं, है ना। अब हम कहेंगे क्या आप खा चुके हैं, है ना, तो हम क्या बोलेंगे, हैव यू ईटन फूड, है ना, क्या आप खा चुके हैं। और अगर हम ये कहेंगे आप क्या खा चुके हैं, इस हैव से पहले हमें वाट लेकर के आना है, बात समझे ना। तो यही बात मैं समझा रहा था कि एक सवाल होता है पूरे जुमले के बारे में, एक सवाल होता है जुज़े जुमला के बारे में, जुमले के किसी हिस्से के बारे में। आपने क्या खाया इस जुमले में, आधी बात मालूम है आधी पूछ रहा हूँ मैं,
दूर से आपको देखा था खाते हुए, प्लेट में कहा था वो क्लियर नहीं था, इसलिए पूछ रहा हूँ, है ना, आपने क्या खाया है? ये तो देखा खाया है, ये देखा खाते हुए देखा हमने दूर से, क्या खाया वो नहीं मालूम। और दूसरा सवाल, पता ही नहीं हमको कि खाने का अमल हुआ कि नहीं हुआ, उसके बारे में पूछ रहा हूँ कि आप खा चुके हैं कि नहीं खा चुके जी। अच्छा, तो एक तो ये हो गया। हाँ, क्या पूछ रहे थे आप? माना ऐसे ही माना बता देता हूँ, है ना, हालांकि थोड़े थोड़े उसके इस्तेमाल ही बताने पड़ेंगे। वो दोनों क्या के माने, ऊपर वाला नीचे जो मन है ये कौन का माना देता है, कौन, और कौन का माना देने से बात समझ में आती है कि ये अकल के लिए है। अकल के लिए हम कहेंगे मन अंता तू कौन है, है ना, आप कौन हैं, तो इस मन से समझ में आया कि ये अकल रखने वालों के लिए है। उसके बरअक्स ये माँ है, माँ के माने क्या, माँ हाजा ये क्या है, तो ये गैर अकल के लिए है, मन अकल के लिए और माँ गैर अकल के लिए। माता के माने होते हैं कब, अब वो अपने मफहूम के अतबार से, है ना, इस्तेमाल हो जाएगा, यानी आप कब आए, है ना, आप कब पहुँचे, तब कहेंगे माता वसलता, आप कब पहुँचे। आईना है ये कहाँ, आईना कुंता आप कहाँ थे, है ना। अन्ना भी हुई कहाँ के माने में, अयाना भी कहाँ के माने में, कम के माने कितना, कम के माने अयाना यानी कब ना, अयाना अन्ना और अयाना ये सब कब के मफहूम में, कब जी, कब कहाँ, कहाँ के माने में, कम मता कब ना, उसके बाद कहाँ कहाँ, हाँ वो भी उसी माने में मता, बस मैंने कहा ना कि माने से उतना क्लियर नहीं होगा, उसके इस्तेमाल बताएंगे तो समझ में आएगा। कम के माने होते हैं कितना, कितना। अयो के माने जो, या जो, हाँ जो, या कौन भी कह सकते हैं, किस किस भी कह सकते हैं जी, अयो माने किस। कैफा है ये कैसा के माने में है, कैसा के माने में। ऊपर के दोनों जुमले में आएंगे तो वो हरफ इस्तिफ़ाम है, हर्फ जुमले में आया तो उसको ऐसे ही छोड़ देंगे। उसके बाद मन से लेकर के अयो तक ये इसमें इस्तिफ़ाम है, जुमले में आएगा तो अपनी मौजूदगी जाहिर करेगा, यानी कुछ ना कुछ बनेगा। कैफा ये हरफ़ इस्तिफ़ाम भी है, इसमें इस्तिफ़ाम भी है, फ़ेल के साथ में आएगा तो हरफ़ इस्तिफ़ाम, और इस्म के साथ में आएगा तो इसमें इस्तिफ़ाम। तो कहते हैं कि जहाँ जिस मौके पर रहेगा उस लिहाज से उसको हम बना लेंगे। कैफा हरफ़ इस्तिफ़ाम और इसमें इस्तिफ़ाम दोनों है। तो बाकी जैसी जैसी बातें आती रहेंगी तफ़सीर, उसके बाद फिर हर के बारे में बताते रहेंगे इंशाल्लाह।